तो भाई एसी इन्वर्टर लें या नॉन इन्वर्टर लें, ये हर दूसरा कंज्यूमर हमसे सवाल करता है और मैं इसका जवाब 12 अपनी वीडियोस में दे चुका हूँ। एसी इन्वर्टर तब लें जहाँ पे आपने लॉन्ग ड्यूरेशन में चलाना है और जहाँ पे जैसे कि ड्राइंग रूम, डाइनिंग रूम या ऐसे एरिया जहाँ पे आपकी सेटिंग कम है और सिर्फ आपने वक्त ही चलाना है, तो वहाँ पे नॉन इन्वर्टर लगाएं। क्योंकि नॉन इन्वर्टर की मेंटेनेंस भी सस्ती है, लेकिन हाँ उसकी कंजम्पशन महंगी है। अगर कुछ प्रोज हैं तो कुछ कॉन्स भी हैं। तो जहाँ कम चलाना है वहाँ पर नॉन इन्वर्टर लगाइए, जहाँ ज़्यादा चलाना है वहाँ इन्वर्टर लगाइए, क्योंकि बिजली का बिल तो ऑब्वियसली आपको देना ही है ना। तो जब आपने लॉन्ग ड्यूरेशन में चलाना है तो फिर इन्वर्टर ही लगाना चाहिए। और कौन सी कंपनी का लगाना है तो डिस्क्रिप्शन पे दिए गए नंबर पे कॉल कीजिए और घर बैठे हमसे मशवरा कीजिए और घर बैठे अपना पसंदीदा आइटम को ऑर्डर कीजिए।